दोस्तों, आप लोगों ने पक्षियों को पंख फैलाकर आगे या सीधे उड़ते तो देखा होगा, लेकिन क्या किसी पक्षी को पंख फैलाकर पीछे या उल्टे उड़ते देखा है? जी हाँ, चौंकिए मत, एक ऐसा भी पक्षी होता है जो अपने पंख फैलाकर उल्टे उड़ सकता है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, इस पूरी दुनिया में एक ही पक्षी ऐसा है जो कि अपने पंख फैलाकर उल्टे उड़ सकता है, और वो पक्षी है हमिंग बर्ड। हमिंग बर्ड एकमात्र ऐसा पक्षी है जो कि अपने पंख फैलाकर उल्टे उड़ सकता है। क्या इससे पहले ये फैक्ट पता था? अगर नहीं पता था तो कमेंट करके जरूर बताइए, और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें एंड इस तरह के अमेजिंग फैक्ट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।